नोवल कोरोना वायरस के लिए गवर्नमेंट ऑफ हिमाचल प्रदेश स्टेट हेल्थ अथॉरिटी द्वारा ऑलरेडी एडवाइजरी जारी की गई है और इसके प्रति लोगों को वैसे भी आईईसी एक्टिविटीज़ के माध्यम से लोगों को जागरूक किया जा रहा है। ये जो कोरोना वायरस है, नोवल कोरोना वायरस, इसके प्रति जो स्टेट ने एडवाइजरी जारी की है उसके प्रति हम पूरी तरह से प्रिपेयर्ड हैं। एंड मोरओवर जो हमारा आईडीएसपी सेक्शन है वो भी अपना हर चीज़ को मॉनिटर करता है। एवरी वीक हमारी उसकी रिपोर्टिंग भी होती है। उसके अलावा हमारे यहाँ पे आइसोलेशन वार्ड भी हमने एक जो हमारा हर साल की भांति हमने रखा होता है, तो एक आइसोलेशन वार्ड भी हमारे पास यहाँ पे मौजूद है। तो मैं यही कहना चाहूँगा, स्वास्थ्य विभाग इसको लेकर जो है पूरी तरह से सतर्क है और पूरी तरह से प्रिपेयर्ड है। और मैं आम जनता के लिए भी अपील करना चाहूँगा कि अगर कोई व्यक्ति किसी तरह की जानकारी अगर लेना भी चाहे तो वो 104 नंबर जो हमारा टोल फ्री नंबर है उसको डायल कर सकता है स्वास्थ्य विभाग का, और इसकी जानकारी जो है वहाँ से भी जो है नोवल कोरोना वायरस के लिए जो है ले सकता है। मेरा सिर्फ निवेदन रहेगा कि आम जनता से कि जो फ्रिक्वेंट हैंड वॉशिंग है, जो हाथ का बार बार साबुन से धोना, क्योंकि जो हमारा कफ़ और जो स्नीजिंग और जो हमारी कफ़ प्रैक्टिसेस हैं उसके बारे में लोगों को थोड़ा सा जागरूक करना जो है वो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। पर मैं एक बात कहना चाह रहा हूँ कि जो आम सर्दी जुकाम जो होता है उसी तरह के साइन एंड सिम्टम्स रहते हैं, पर मेन बात यह है कि अगर किसी को सांस लेने में अगर तकलीफ़ हो तो उसको नज़दीकी स्वास्थ्य केंद्र में जो है हाई ग्रेड फीवर के साथ में सांस लेने की अगर कहीं तकलीफ़ हो तो उसको नज़दीकी स्वास्थ्य केंद्र में ज़रूर परामर्श कर लेना चाहिए। पर वैसे भी मैं अपील करना चाहूँगा कि 104 का जो स्वास्थ्य विभाग द्वारा टोल फ्री नंबर जारी किया गया है उस 104 नंबर पे जो है अपने आप में किसी भी तरह की मन में अगर शंका हो तो वहाँ से भी उसका समाधान पूछा जा सकता है और नज़दीकी स्वास्थ्य केंद्रों में जो है इसके बारे में विचार विमर्श किया जा सकता है। यही मैं कहना चाहूँगा कि आप जानते हैं कि कोरोना वायरस आजकल बहुत चर्चा में है और हमारी हिमाचल सरकार स्वास्थ्य विभाग वहाँ से हमारे को एडवाइजरी जारी की गई है और सारा स्वास्थ्य विभाग हिमाचल का काफ़ी सतर्क है इस बारे में, और हम कुछ प्रिकॉशंस भी इसके बारे में और अपने आप को प्रिपेयर भी कर रखा है कुल्लू हॉस्पिटल ने। इसके लिए हमने एक सेपरेट आइसोलेशन वार्ड जिसको बोलते हैं वहाँ पे हमने बेड्स रखे हैं और वहाँ के लिए सेपरेट बीपी ऑपरेटर्स और सब सामान, थर्मामीटर, बेडिंग, सब कुछ हमने वहाँ पे इंतज़ाम किया हुआ है।